मी अमेरिकेत गेलो होतो तेव्हा भारताचा डिफेन्स मिनिस्टर होतो मी विमानतळावरून पुढे गेलो तिथे सैनिकांनी मला परंपरेनुसार सॅल्यूट केला तिथे सैन्यामध्ये सगळ्या मुलीच होत्या तिथे सैनिकांची जबाबदारी महिलांवर होती मग हे भारतात का नको असा मला प्रश्न पडला मात्र त्यावेळच्या वरिष्ठ लष्करी अधिकाऱ्यांना सैन्यामध्ये महिला जबाबदारी पेलू शकतील की नाही याबाबत खात्री नव्हती त्यावेळी मी सैन्याची जबाबदारी महिलांनाच दिली पाहिजे असा निर्णय मी भारताचा संरक्षण मंत्री या नात्याने त्यावेळी घेतला होता असं स्पष्टीकरण शरद पवार यांनी दिले कोई भी देश का जशी फिस्सा जब दूसरे देश में जाता है तो उसको सैल्यूट देने के लिए वहाँ के आदमी की टीम खरीदी गई थी मैं हवाई जहाज़ से उतरा वाशिंगटन में सामने वहाँ के आदमी की टीम खरीदी थी उन्होंने मुझे सैल्यूट दे दिया और मेरे ध्यान में एक बात आ गई कि वहाँ से दोन सौ दो सौ आजी के जवान थे इनमें से एक भी जवान नहीं था सब लड़कियाँ थी मुझे आश्चर्य था अमेरिका जैसे कंट्री ने आज भी की बहुत बड़ी जिम्मेदारी लड़कियों के ऊपर दी है मैंने ये सोचना शुरू किया कि हिंदुस्तान में क्यों नहीं हम कर सकते हिंदुस्तान में करने की आवश्यकता क्यों नहीं है एक सिस्टम होती है डिफेंस मिनिस्टर में हर वे को सुबह नौ बजे डिफेंस मिनिस्टर के चले ऑफिस में चार लोग बैठे हैं आर्मी से नेवी थी एयरफोर्स से और डिफेंस सेक्रेट और डिफेंस हुई और तब बहस करते हैं विदेश की स्थिति क्या है पाकिस्तान वॉर्डर की स्थिति क्या है चाइनीज़ वॉर्डर की स्थिति क्या है श्रीलंका में मशहूरों की स्थिति क्या हो रही है समय नहीं नेवी की स्थिति क्या है ये सब डिस्कशन हमेशा होती है तो मैंने अमेरिका से आने के बाद तो इस मीटिंग का डिस्कशन हमारा हो गया और मैंने सब आम खुर्स के प्रमुख लोगों को कहा कि अमेरिका में आज डिफेंस की जिम्मेदारी लेने के लिए वहाँ की लड़कियाँ आती है तो यह क्यों नहीं करे तीनों लोगों ने आदिसी हो नैवंसी हो एसिह तीनों ने कहा यह हो नहीं सकता लड़कियाँ ये काम कर नहीं सकती मैंने बोला ठीक है आप सोचो एकदम नाम मत दो, दो। और एक महीने के बाद फिर ऐसे सब्जा मैंने निकाला ये सभी का सहमा हुआ ही था फिर मैंने और एक महीना उनको दे दिया और वो सब्जेक्ट उन्होंने वहाँ उनके सामने रखा तो तीनों का जवाब वही था तो मैंने बाद में कहा कि देश ने की जनता ने दिखे सुनने से कि जिम्मेदारी मेरे कंधे पर दी है डिसीजन लेना ये मेरा अधिकार है और जो डिसीजन मैं लूँगा देश के हितों की रक्षा करने के लिए इसके अमल करना आपका फर्ज है कि मेरा डिशन है आज तक इंडियन आर्मी इंडियन नेवी इंडियन एयरफोर्स ने <coughs> वहाँ नजरियों को मौका देना चाहिए और शायद आपको याद होगा छब्बीस जनवरी की फरीज जो दिल्ली में होती है आजकल इस फरीज की डर से नजगिय दूसरा एक बात है और लोगों को ज़्यादा मालूम नहीं ऐसी बात है कि हमारा एयरफो जो है इसका एक्सीडेंट रेट थोड़ा ज़्यादा है कई देशों से कभी गलती होती है कभी कुछ होता है तो एक्सीडेंट होते हैं आपसे शायद करके या फर्सों के अखबार में फला हुआ Kdybychom si řešili, co dějí, co nejde